ज़बूर 69। ऐ खुदा मुझे बचा, क्योंकि पानी मेरे गले तक आ पहुंचा है। मैं गहरी दलदल में धंस गया हूं और पांव रखने की कोई जगह नहीं। मैं पानी की गहराई में आ पड़ा हूं और सैलाब मेरे ऊपर से गुजरते हैं। मैं चिल्लाते चिल्लाते थक गया हूं, मेरा गला खुश्क हो गया है। खुदा के इंतजार में मेरी आंखें धुंधला गई हैं। जो बेसबब मुझसे कीना रखते हैं वो मेरे सर के बालों से भी ज्यादा है। जो नाहक मेरे मुखालिफ है वो मेरी हड्डियों से ज्यादा ताकतवर है। क्या मुझे वो देना पड़ेगा जो मैंने लिया ही नहीं? ऐ खुदा, तू मेरी जहालत से वाकिफ है और मेरे गुनाह तुझसे पोशीदा नहीं। ऐ खुदामंद रब्बुल अफवाज, तेरे मुंतजिर मेरे बायस शर्मिंदा ना हो। ऐ इस्राएल के खुदा, तेरे तालिब मेरे सबब से रुस्वा ना हो, क्योंकि तेरे लिए मैंने मलामत उठाई है और शर्मिंदगी मेरे मुंह पर छा गई है। मैं अपने भाइयों के नजदीक बेगाना और अपनी मां के फर्जंदों के नजदीक अजनबी बना हूं, क्योंकि तेरे घर की गैरत मुझे खा गई है और तेरे तानों के लान तान मुझ पर आ पड़े हैं। मैंने रोजा रखकर अपनी जान को पस्त किया तो यह भी मेरे लिए मलामत का बायस हुआ। मैंने टाट को अपना लिबास बनाया तो इनके नजदीक ज़रबुल मिस्ल बना। फाटक में बैठने वाले मेरे खिलाफ हर्जा गोई करते हैं और नशाबाज मुझे अपना गीत बना लेते हैं। लेकिन आए खुदामंद, तुझसे मेरी दुआ है। कबूलियत के वक्त आए खुदा, तू अपनी अजीम शफकत से और अपनी लगातार मदद के जरिया से मेरी सुन। दलदल से मुझे निकाल ताकि मैं डूब ना जाऊं। उनसे जो मुझसे कीना रखते हैं और पानी की गहराइयों में से मुझे बचा ले। ऐसा ना हो कि सैलाब मुझे डबो दे या गहराव मुझे निकल जाए या गड्ढा अपना मुंह मुझ पर बंद कर ले। ऐ खुदामंद, मेरी सुन, क्योंकि तेरी शफकत खूब है। अपनी मेहरबानी की इफरात के मुताबिक मेरी तरफ मुतवज्जे हो और अपने बंदे से अपना मुंह ना मोड़। जल्द मेरी सुन, क्योंकि मैं मुसीबत में मुब्तला हूं। पास आकर मेरी जान को छुड़ा ले। मेरे दुश्मनों के सबब से मुझे रिहाई दे। तू मेरी रुसवाई और शर्मिंदगी और खजालत से वाकिफ है और जितने मुझे तंग करते हैं वो सब तेरे सामने है। मलामत की वजह से मेरा दिल टूट गया है। मैं उदास हुआ हूं। मैं मुंतज़िर रहा कि कोई हमदर्दी करे, पर कोई ना था, या कि कोई मुझे तसल्ली दे, मगर कोई ना मिला। और उन्होंने मेरी खुराक में अंदराइन मिलाया और जब मैं प्यासा था तो मुझे सिरका पिलाया। उनका दस्तरखान उनके लिए फंदा
اور ان کے رفیقوں کے لیے جال بنے۔ ان کی آنکھیں تاریک ہوں تاکہ دیکھ نہ سکیں، ان کی کمریں ہمیشہ کانپتی رکھ۔ تو اپنا غضب ان پر انڈیل دے اور تیرے غصہ کی شدت ان پر آ پڑے۔ ان کا مسکن اجڑ جائے اور ان کے خیموں میں کوئی بسنے والا نہ رہے، کیونکہ انہوں نے اسی کو ستایا جسے تو نے مارا ہے اور جسے تو نے زخمی کیا ہے، انہوں نے اسی کا دکھ بڑھایا۔ ان کی تقصیر پر تقصیر بڑھا اور وہ تیرے پاس صدیق نہ کہلائیں، وہ کتاب حیات سے مٹا دیے جائیں اور صادقوں کے ساتھ مندرج نہ ہو۔ پر میں مسکین اور غمگین ہوں، اے خدا تیری مدد میری حفاظت کرے۔ میں گیت گا کر خدا کے نام کی توصیف کروں گا اور شکر گزاری کے ساتھ اس کی تمجید کروں گا، اور یہ بیل کی بلکہ سینگ اور کھر والے بچھڑے کی نسبت خدا کو زیادہ پسند ہوگا۔ دیکھو اے غریبو اور خوشی کرو، اور تم جو خدا کو طلب کرتے ہو وہ تمہارے دل کو تازہ کرے، کیونکہ خداوند مسکینوں کی سنتا ہے اور اپنے اسیروں کی حقارت نہیں کرتا۔ آسمان اور زمین اس کی ستائش کرے اور سمندر بھی اور جو کچھ اس میں چلتا پھرتا ہے، کیونکہ خدا صہیون کو بچائے گا اور یہودا کے شہروں کو اثر نو تعمیر کرے گا، اور وہ وہیں بسیں گے اور اس کے مالک ہوں گے، اور اس کے بندوں کی اولاد اس کی وارث ہوگی، اور وہ جو اس کے نام کو عزیز جانتے ہیں اس میں بستے رہیں گے۔